الحمد لله وكفى والصلاة والسلام على عباده الذين اصطفى ما بعد وأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فاذكروني أذكركم واشكروا لي ولا تكفرون آمنت بالله صدق الله العلي العظيم وبلغ سيدنا رسوله النبي الكريم ونحن على ذلك لمن الشاهدين والشاكرين والحمد لله رب العالمين حضرت علامہ مولانا حافظ غلام سرور صاحب قبلہ حضرات نعت خوانان برادران ملت بزرگ اور دوست ہمارے لیے سب سے پہلے ہمارا انتہائی احترام اور عقیدت کے ساتھ اپنے اور ساری کائنات کے مرکز عقیدت آقائے دو جہاں حضور رحمت عالم تاجدار مدینہ سرور کائنات جناب پاک محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ میں درود پاک نظر پیش کر رہے ہیں مولانا محمد میں بڑا حیران ہوں کہ ہر بار جب میں کھڑا ہوتا ہوں وہی مسئلہ مجھے پیش آتا ہے اور حیرانی بھی اس بات کی ہوتی ہے اتنے سارے لوگ یہاں پر موجود ہیں اور درود شریف پڑھنے کے لیے میں نے کہا آپ کو اگر یاد کریں تو ہمیشہ میری بات یاد آئے گی سب سے پہلے مجھے یہی بات کرنی پڑتی ہے تو ذرا تازگی کا ثبوت دیں آپ جوش و خروش کا ثبوت دیں زندگی کا ثبوت دیں محبت کا ثبوت دیں آپ یقین کریں آپ کی ساری زندگی ایک طرف میں بہت یقین اور اعتماد کے ساتھ کہتا ہوں اور اگر آپ پڑھنے کا شوق رکھتے ہو تو آپ کتابوں کا نام بتا دیتا ہوں اس کو پڑھ کے دیکھ لیں آپ کی ساری زندگی ایک طرف اگر پوری زندگی گناہوں سے بھی آلودہ ہو نا ہے نا ایک مرتبہ محبت کے ساتھ پڑا ہوا درود آپ کو بخشوا سکتا ہے ایک مرتبہ محبت سے پڑھا ہوا درود آپ کی کایا پلٹ سکتا ہے آپ کو نجات دلوا سکتا ہے آپ کو بخشش ادا کر سکتا ہے اس لیے میں نہیں سمجھتا اتنی قیمتی چیز کہ جس کی کوئی قیمت کائنات میں اور نہیں ہو سکتی وہ اس لیے کہ جو بخشش ہے اور نجات ہے اس کے بارے میں قرآن پاک کا فرمانا یہ ہے کہ جن لوگوں نے کفر کیا اور کفر کی حالت میں مرے ذرا توجہ سے سنیں جو بات میں کہنا چاہتا ہوں ٹھیک ہے نا ذہن حاضر ہے نا آپ کا بولے بھائی سب سننا چاہتے ہیں نا کوئی بات تو آپ ذہن میں اچھی لے کر کے جائیں یہاں سے نجات اور بخشش جس کو آپ کہتے ہیں مرنا ہے نا سب کو کیا کوئی آدمی ایسا ہے کہ چاہتا ہے کہ 60 سال کے بعد وہ ختم ہو جائے بس کوئی ہے ایسا ہر آدمی یہ چاہتا ہے کہ اگر مجھے مرنا ہی ہے تو مرنے کے بعد پھر زندگی ملے اس سے بہتر زندگی ملے بولو چاہتا ہی نہیں چاہتا کوئی آدمی مرنا نہیں چاہتا ہر آدمی ہمیشہ کی زندگی کا خواہش مند ہے ہمیشہ کی نعمتیں اسے ملے اللہ کی رضا اسے ملے ہم کلمہ پڑھنے والے لوگ ہیں اہل ایمان ہیں ہم کہتے ہیں جنت ہمیں ملے ہے نا دوستو بزرگو وہ کیسے حاصل ہوگی بغیر نجات اور بخشش کے نجات اور بخشش کے بارے میں قرآن کا فرمانا یہ ہے کہ جنہوں نے کفر کیا اور کفر کی حالت میں زندگی گزاری اسی حالت میں مرے مولانا تیسرا سوال ہے ان الذین کفروا وماتوا وهم کفار کہ جنہوں نے کفر کیا مرے اور وہ کافر تھے آسان ترجمہ آپ کو سنا رہا ہوں ٹھیک ہے نا تیسرا سوارا یاد رہے گا آپ کو تھوڑا سا جواب دے نا ایسے نہیں مجھے بہت اچھی طرح بتایا علامہ ہوتے تو ابھی مجھے منع کر دیتے کہ اس طرح کی گفتگو نہ کرو لیکن میں آپ کے ذہن میں ایک بات ڈالنا چاہتا ہوں میں
تیسرے سپارے کی آخری آیت فرمائن الذین کفروا جنہوں نے کفر کیا وماتوا اور مرے وہم کفار اور وہ کافر ہی تھے فلن یقبل من احدہم ملء الارض ذهبا ولو افتدا به اگر وہ یہ چاہے گا کہ ساری دنیا کے خزانے دے کر کے ساری دنیا کا خزانہ فدیہ دے کر کے اپنی جان بخشی کروا لے تو اللہ پاک فرماتا ہے فلن یقبل من احدہم ملء الارض اسے قبول نہیں کیا جائے گا ساری دنیا کا خزانہ بھی نجات اور بخشش کے لیے آپ کو کافی نہیں ہے ساری دنیا کی دولت ساری دنیا کی دولت فرض کرو یہ ساری زمین یہ جو دھرتی ہے نا سونا بن جائے سونا یہ سارے درخت ہیرے جواہرات کے ہو جائیں یہ سارا پانی چاندی بن جائے اور آپ اس کو خیرات کر دیں تاکہ اللہ پاک آپ کو بخش دے نہیں ہو پانا قبول نہیں کیا جائے گا تو جہاں سارا جہان ایک طرف وہ آپ کو بخشش نہیں کروا سکتا اور یہ درود ہے جسے میں آپ کو پڑھنے کے لیے کہہ رہا ہوں ایک درود آپ کی بخشش کروا سکتا ہے تو بتائیے آپ کو درود کے پاک کے ساتھ کتنی محبت ہونی چاہیے آپ کو بھی غفلت کریں گے آپ جب بھی کوئی بھی کہیں بھی درود پاک پڑھنے کا کہے آپ اس طرح سے پڑھیں درود پاک میں فنا ہو جائے درود پاک میں ڈوب جائے سب سے شدید تعلق اور محبت درود پاک سے ہونا چاہیے اب محبت کے ساتھ درود پاک پڑھیں اللہم صلی علی محمد وعلی آل سیدنا واصحاب سیدنا و مولانا محمد علی صلی اللہ علیہ وسلم نے کہا رسول اللہ وعلی آل کا واصحاب کے سن نے کہا اب ایک روایت بھی سن لیجئے میں چونکہ یہاں کھڑا ہوں حضرت بابا عرفان مشدی صاحب ملا آٹھ بجے کو ان کا وقت تھا جو پہنچے نہیں ہیں موسم خراب ہے اچھی طرح سے جانتے ہیں کسی وجہ سے لیٹ ہو گئے ہیں تو ان کے آنے تک میں گفتگو کروں گا اور جو مجھے تقریر کرنی اچھا بعد میں شاید وقت ملے گا تو میں کروں گا درود پاک کا مقام کیا ہے اور میں بیان اس لیے کر رہا ہوں ذمہ داری سے اور اس انداز سے بیان کر رہا ہوں تقریریں آپ ہمیشہ سنتے ہیں تقریر والا میرا بالکل انداز نہیں ہے موڈ نہیں ہے آپ اس کو یاد رکھ سکیں ذہن کے کسی گوشے میں محفوظ رکھ سکیں اس لیے آپ سے بیان کر رہا ہوں ابھی جو بات میں نے آپ کو بتایا نا کہ درود پاک کی کتنی قیمت ہے اس کے بارے میں ایک روایت ہے حدیث پاک میں بھی ہے بہت تیزی سے مختصر کو سنا کر کے یہ واقعہ میں بیان کرنے لگا ہوں یہ بیان کروں حدیث پاک میں یہ ہے کہ ایک بندہ قیامت میں جب اس کے عمل تولے جائیں گے اور اب وہ سزا کے لیے اس کا حکم ہونے والا ہوگا کہ بھائی اس کی گناہ زیادہ ہے اسے جہنم میں ڈال دیا جائے اچانک ایک نورانی صورت والے بزرگ تشریف لائیں گے جو ایک روایت ہے الفاظ میں تیزی سے بیان کر رہا ہوں تو ظاہر ہے آپ سمجھ گئے میری مراد کیا ہے اللہ کے رسول سید آدم صلی اللہ علیہ وسلم رحمت مجسم نور کائنات ہمارے نجات دہندہ اللہ کے رسول نبیوں کے امام تشریف لائیں گے اور اپنی جیب سے یہ بندہ ان کو پہچان نہیں پائے گا یہ بھی ایک امتحان ہوگا اپنی جیب سے پرزہ نکال کر کے کاغذ کی ایک پرچی نکال کر کے اس کے پلڑے میں نام اعمال کے پلڑے میں رکھ دیں گے تو وہ جو نیکیوں کا پلڑا ہلکا تھا وہ بھاری ہو جائے گا اور فرشتے کہیں گے ابھی تو اس کو سزا ہونے والی تھی پکڑنے والے تھے اور صرف ایک پرزہ رکھا گیا ایک کاغذ رکھا گیا اور معاملہ ہی بدل گیا نجات ہو رہی بخشش ہو رہی تمہاری نیکیاں کافی ہیں ڈکلیئر ہو رہا ہے حضور صلی اللہ علیہ وسلم آگے چلیں گے یہ دوڑ کر کے پیچھے سے زامن پکڑ لے گا اے میرے نجات نہیں تھا اے میرے محسن بتاؤ تو صحیح کون ہو میرے آقا فرمائیں کہ میں تیرا نبی ہوں صلی اللہ علیہ وسلم اور یہ جو پرزا تھا نا یہ وہ جو درود تھا جو تم نے زندگی میں ایک مرتبہ محبت سے پڑھا تھا یہ حدیث پاک کی روایت ہے اور بیسیوں کتابوں کے اندر موجود ہے کیونکہ پبلک میں یہ نہیں ہوتا نا کہ وہ کتابوں کے نام بھی آتے جاؤں اور کس نے لکھی وہ سب آپ کو آپ کہاں سے یاد رکھ پاؤ گے
बता दी है, जिसको शौक हो और शौक होना चाहिए, हम उसको पढ़ने की भी देखने की कोशिश करें कहाँ लिखा हुआ, ठीक है ना। देखिए जुमले पाक की अहमियत है। अब जो वाक्य मैं बताना चाहता था, ये हदीस पाक तो 50-20 में आता नहीं है, वाक्य बताना चाहता हूं कि बड़े सगीर पाक हिंद में आज से 450 साल पहले जिस बड़े आलिम ने इल्मे हदीस फैलाया, हदीस की किताबें तो हिंदुस्तान में मौजूद थी लेकिन बाकायदा दर्श का सिलसिला नहीं था, है ना, दर्श का बाकायदा सिलसिला नहीं था हदीस पढ़ाने का। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी रहमतुल्लाह ताला अलैह, आपने नाम सुना होगा और याद रखिए इस नाम को, जिनको हजरत मुजद्दिद अल-थानी के दौर के हैं, एक बुजुर्ग और शख्सियत, सबसे बड़े मुहद्दिस हिंदुस्तानी, और इनका सबसे बड़ा कारनामा यह है कि आज आपके पाकिस्तान में, हिंदुस्तान में, बड़े सभी में, अफगानिस्तान की सरहदों से लेकर के श्रीलंका की जमीन तक, है ना, इधर उधर बंगाल की खाड़ी से लेकर के आपके सरहद बलूचिस्तान तक, जहां जहां भी कालला काला रसूल की आवाजें गूंज रही है ना, हदीसें पढ़ाई जा रही है, ये सब बिलवास्ता मिला वास्ता कारनामा है शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी का। सबसे पहले उन्होंने इसका आवाज सुनाया, उन्होंने बहुत सारी किताबें लिखी, एक किताब है उनकी अखबारुल अखियार, उसके अंदर आखिर में सारे मुसलमान दीन का तस्करा उसने किया है, बहुत मोतबर किताब है, उसके अंदर आखिर में दुआ करते हैं, अल्लाह मैं तेरा गुनहगार बंदा हूं, नेक अमल कुछ नहीं कर सका, सारी जैसा कि एक बंदे का हाल होना चाहिए अल्लाह की बारगाह में, है ना, अपना उज्र पेश किया, अपनी खताएं पेश की, सारा कुछ, और फिर कहते गए अल्लाह मेरे नामे आमाल में मेरे खाते में न बहुत ज्यादा नमाजें हैं, न रोजे हैं, न रियाजत है, न इबादत है, न दीन की खिदमत है जिसे मैं तेरी बारगाह में पेश कर सकूं, न तकवा है, न तहारत है, जो कुछ भी बंदा अपने अल्लाह की बारगाह में कह सकता है, कहने के बाद कहते हैं अल्लाह मेरे पास कुछ नहीं है सिवाय एक अमल के, सिवाय, याद रखोगे ना, सुनाओगे नहीं, मैं सुनाऊंगा, इसलिए काम याद रखे इसको। शाह अब्दुल हक मुहद्दिस दहलवी जिसने बर्रे सगीर का इल्मे हदीस फैलाया, सारे मुहद्दिसीन के वो बड़े हैं, बीसियों हदीस की किताबों के ऊपर शरह उन्होंने लिखी, मिश्कात शरीफ की शरह उन्होंने लिखी, फिकह की किताबों पर काम किया उन्होंने, यहां तक कि मुजद्दिद भी माना जाता है उनको, 11वीं सदी का मुजद्दिद भी माना कहा गया उनको, ऐसा शख्स कह रहा है कि अल्लाह मेरे पास कोई अमल नहीं है सिवाय इस अमल के कि मैं अल्लाह के रसूल की बारगाह में खड़े होकर के अदब के साथ दुरूद सलाम पेश करता हूं। अल्लाह के रसूल की बारगाह में खड़े होकर के कैसे मैं बोल रहा इसलिए रहा हूं कि क्योंकि इन मसाइल पे हमारे उलमा को बड़ी तकलीफें करनी पड़ती है ना, जो लोग इस इन बातों के खिलाफ है वो हमेशा दलीलें मांगते हैं, कहां लिखा है, कहां लिखा है, कहां लिखा है ना। अब आप याद रखना 450 साल पहले हिंदुस्तान का सबसे बड़ा मुहद्दिस वही काम कर रहा है जो जिसे हम आज करते हैं, खड़े होकर के सारे सलाम पढ़ना। मुझे अच्छी तरह से याद है यहाँ के मैनचेस्टर में एक अकेडमी बनी हुई है ना, यहाँ का है कुछ कहना नहीं चाहता मुझे, अक्सर वो बेचकर भी मैं कुछ छापते रहता है, उसने खड़े होकर सारे सलाम पढ़ने के बारे में, यहां से 20 साल पहले की बात है, वो पुरानी बात है, मैं बता रहा हूं आपको, उसने उसके खिलाफ में लिखा था कि ये मौलाना अहमद रजा खान ने सारे तरीके शुरू किए हुए हैं, ये बिदअती लोग हैं, ये है वो है। मौलाना अहमद रजा खान तो अभी अभी हुए ना, अभी 80-85 साल उनके मिसाल तो हुए, 1856 में तो बैठा हुए, और मैं आपको हवाला दे रहा हूं 450 साल पहले के बुजुर्ग का है, और वो साफ लिख रहे हैं, अखबारुल अखियार किताब का नाम है, और कोई ऐसी बात नहीं कह रहा कि करने के बाद आई गई और होगी वाली बात है,
बिल्कुल पुख्ता बात है, पक्की बात है, और हजार इंकार करें लेकिन इस पर झुठला नहीं सकते, इसलिए कि उस किताब का तर्जुमा खुद इन लोगों ने उसका छापा है, उर्दू तर्जुमा भी शायद किया, उसमें साफ लिखा हुआ है कि ला मैं बारगाह के सारे में खड़े होकर मुझे सारा सलाम पढ़ता हूं, मैं उसको मैं तेरी बारगाह में वसीला बना करके पेश करता हूं। अब आपको समझ आए दुरूद पढ़ने का कितना बड़ा मकाम है, है? और दुरूद के साथ जो हमारा लगाव होना चाहिए, मोहब्बत होनी चाहिए, और दुरूद पढ़ सलाम पढ़ने के लिए जो अदब एहतराम हमारे दिलों में होना चाहिए, मैं उसको आपके सामने पेश कर रहा हूं। इसलिए जब भी कहा जाए कि मुसलमान दुरूद पढ़ो तो इस तरह से पढ़ो कि बस दुनिया की सबसे बड़ी दौलत तुमको मिल रही है, सबसे बड़ी लॉटरी तुमको मिल रही है, सबसे बड़ा इनाम तुमको मिल रहा है। एक बार तो दूर पाक अल्लाहुम्म सल्ली अला मोहम्मद वाला सैयदना व असहाब सैयदना व मौलाना मोहम्मद व आलिहि व सहबिहि सल्लल्लाहु अलैहि व सल्लम के रसूल व अला आलिहि व सहबिहि शफीअ ने तला अल्लाह के नाम वाकयात मीराद बहुत सारे हैं, बड़ी तफसील है उसमें। फजाइल मीराद वो भी आप हमेशा सुनते रहते हैं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सीरत और आपकी जिंदगी के तमाम गोशे और पहलू हमेशा बयान किए जाते हैं, आप सुनते रहते हैं। मैं एक और हवाले से इसी मिलाद के अनुमान पर दो चार बातें आप सुनना चाहता हूं, उम्मीद है कि आप तवज्जो से सुनेंगे। आप हमेशा देखते सुनते हैं कि हम अहले मोहब्बत को मिलाद मनाते हैं और ये कहते हैं कि तेरा खामा मैं तेरे गीत गावा या रसूलल्लाह, है ना, ये हमारा अकीदा और ईमान है, तेरा खावा मैं तेरे गीत गावा या रसूलल्लाह, तेरा मीलाद मैं क्यों ना मनावा या रसूलल्लाह, है ना। हम तो ये कहते हैं लेकिन इसी दौर में इसी जमाने में इसी धरती पर बहुत सारे ऐसे बदनसीब भी हैं और ये सिर्फ हमारे इल्जाम नहीं है, इनके यहां बाकायदा इसका 100 साल से इस बात पर जोर लगाया जा रहा है, मस्जिदों में तकरीर की जाती है, पंपलेट शाये किए जाते हैं, घरों में डाले जाते हैं, ऐसे ही मिलाद का महीना आता है, किताबें लिखी इन लोगों ने, बाकायदा इन लोगों के साथ एक महास बना हुआ है। और वो बात क्या है, क्योंकि कुरान ने कहा लिखा है नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मीलाद मनाएं, ये हदीस पाक में अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मीलाद के बारे में कहा हुक्म दिया है। और ये इनका जाहिरी मानने में इनका एक एतराज बड़ा वजनी एतराज बड़ा भारी एतराज है। जो जो नेक और सादतमंद लोग होते हैं ना, जो गैरों से दूर रहते हैं वो तो बचे रहते हैं, लेकिन कुछ ऐसे अपग्रेड किस्म के लोग होते हैं ना, जरा मॉडर्न किस्म के, जरा बहादुर किस्म के, हमारी जमात के ऐसे लड़के ऐसे लोग हैं, जवान हैं, कहते हैं मिलने में क्या आ रहे, सुनने में क्या आ रहे, कहते ही हैं जाकर के जब उनकी बातें सुनते हैं रास्ता रास्ता वो भी उन्हीं की बोली बोलने लगते हैं, उनके हम खराब हो जाते हैं, है ना। अब आइए समझने की कि क्या मसला क्या है। हम लोग कहते भी कुरान की ये आयत है, अभी आप कल किताब सुन रहे थे अलामा अरशद मिसाली का हजरत ईसा अलैहिस्सलाम और अलैहिस्सलाम के बारे में, वो सलाम अलैहि व मौलिदा व यौम यमूतु व यौम युबासु हया, के जिस दिन ये पैदा हुए उस दिन उन पर सलाम हो, जिस दिन वफात पाए उस दिन सलाम हो, जिस दिन उठाए जाएंगे उस दिन सलाम हो, तो इससे मिलाद साबित होती है, ये है वो है।
मैं बिल्कुल साफ साफ आपसे अर्ज करना चाहता हूं, मिलाद पाक के बारे में कि हमें हर साल नबी की मिलाद यौम विलादत पैदाइश का जमाना जो है इस तरह से एहतमाम के साथ क्या कुमकुमे लगाए, रोशनी करें, एहतमाम करें, जुलूस निकालें, जलसे करें, तैयारियां करें, इश्तेहार निकालें और खुशियों का इजहार करें। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत के बारे में कुरान में ये कहीं नहीं लिखा हुआ। नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की विलादत का दिन मनाया जाए उस पर खुशियों का इजहार किया जाए, साफ और सरीह इबारत में, साफ और सरीह इबारत में इस तरह से कुरान पाक में बोलो नहीं लिखा हुआ। फिर हम लोग क्यों इतना जोर लगा रहे हैं, यहां भी कुरान में लिखा हुआ है, कुरान में लिखा हुआ है, कुरान में है मिलाद मनाओ, हुजूर के आने का तस्करा मौजूद है, ठीक है ना। अब आइए जो बात मैं आपके सामने रखना चाहता हूं, दीन के पूरे निजाम और सिस्टम को सामने रख करके और बहुत से बड़े और उसूली दीन के जो अबवाब हैं, दीन के जो उमूर हैं, उनकी मिसालें पेश करके मैं आपको बताना चाहता हूं। फिर आप खुद सोचने पर मजबूर होंगे कि हां बात यह है और साफ सरीह कुरान में मिलाद मनाने का कहीं जिक्र नहीं है, तो भी मिलाद मनानी चाहिए। और वो बात क्या है, वो बात यह है कि कोई भी नेक काम, अच्छा काम जिसका दीन के अंदर कोई फायदा हो, कोई मफाद हो, इंफरादी तौर पर जब किया जाए, तन्हा तन्हा किया जाए, खुद से किया जाए, उसकी और हैसियत होती है। ऐसे काम के लिए किसी दूसरे के ऊपर आप जोर नहीं डाल सकते, दूसरे को कह नहीं सकते कि तुम ये करो, लेकिन जब कोई काम इज्तिमाई काम हो जाए या दीन के बड़े और सरबराह की तरफ से उसका हुक्म दिया जाए तो फिर वो काम सबके लिए जरूरी हो जाता है और वो काम उसकी तरफ मंसूब होता है। अब आइए मैं आपको एक मिसाल देता हूं, हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने हयात पाक में 3 दिन तरावीह की नमाज पढ़ी, कितने दिन, 3 दिन आपने सहाबा किराम के साथ नमाज पढ़ी, नमाज पढ़ी आपने और उसके बाद यह कह करके कि अगर मैं इस नमाज को जारी रखूं इसी तरह से तो खदशा है कि उम्मत पर फर्ज और वाजिब में कर ली जाए, तो फिर अल्लाह के रसूल ने मस्जिद में पढ़ना या सहाबा किराम के साथ पढ़ना छोड़ दिया, अपने तौर पर अल्लाह के रसूल ने तरावीह की नमाज पढ़ ली, अपने घर में पढ़ी। ये बात तो सुनी ना आपने, हालांकि अल्लाह के रसूल ने तरावी 3 दिन पढ़ने के बाद छोड़ दिया और हुक्म भी नहीं दिया कि तुमको पढ़ना जरूरी है ना। ये बात अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मिसाल फरमाया, हजरत अबू बकर सिद्दीक का जमाना दौरे खिलाफत वो भी गुजरा और हजरत उमर फारूक आजम रजील्लाहु तआला अन्हु का 10 साल का 11 साल का खिलाफत का दौर, उसके बीच में यानी 5 साल गुजरने के बाद या 6 साल गुजरने के बाद हजरत उमर फारूक आजम ने सहाबाए किराम को एक इमाम के साथ जमात के साथ मस्जिद में नमाज तरावीह पढ़ने का हुक्म दिया।
नमाज़े तरावी पढ़ने का हुक्म दिया। अब सवाल यह है कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के तरावी पढ़ने से लेकर के यहां तक जो कम से कम नहीं भी तो 8 से 10 साल या 10 या 12 साल का एक जमाना होता है, तो क्या सहाबा किराम तरावी की नमाज नहीं पढ़ते थे? एक सवाल है, सोचिए आप। जितना कुछ तरावी के बारे में किताबों में मौजूद है मैं उसकी बुनियाद पर अर्ज कर रहा हूं। अल्लाह के रसूल ने हुक्म भी नहीं दिया बल्कि आपने तर्क फरमा दी तरावी की नमाज मस्जिद में पढ़नी, तो क्या इस पूरे अरसे में नारे तकबीर नारे रिसालत जश्न ईद मिलाद नबी हजरत अल्लामा मोहम्मद अरशद मिसबाही तरावी पढ़ी या नहीं पढ़ी? और तरावी की जमात का हुक्म देने का जो काम है इसकी निस्बत उमर फारूक आजम की तरफ की जाती है कि उन्होंने हुक्म फरमाया और उसके बाद से तरावी की नमाज जमात के साथ मस्जिद के अंदर सारे मुसलमान हर जगह पढ़ने लगे। तो दोस्तों अल्लाह के रसूल के तरके तरावी के बाद ये नहीं करके था सहाबा करम तरावी नहीं पढ़ते थे, पढ़ते थे अपने अपने तौर पर पढ़ते थे बगैर जमात को पढ़ लिया करते थे, या जमात करते थे तो बड़ी जमात नहीं जो जितना जहां आदमी इकट्ठे हो गए अपने अपनी नमाज पढ़ी या घरों में पढ़ी, कोई एहतमाम नहीं था उसके लिए कोई तैयारी नहीं थी। लेकिन जब उमर फारूक आजम ने देखा कि अगर इसी तरह से सिलसिला चलता रहा तो किसी जमाने में लोग सारे के सारे छोड़ के बैठ जाएंगे नमाज तरावी छोड़ भी जाएंगे, उमर फारूक आजम ने क्या किया एक इमाम हजरत उबै इब्न काब को मुंतखब फरमाया कि तुम इमामत करोगे तुम इमाम रहोगे तरावी के और 20 रकात नमाज तरावी की उमर फारूक आजम ने बहैसियत अमीरुल मोमिनीन बहैसियत खलीफतुल मुस्लिमीन बहैसियत कायदे रियासत बहैसियत अमीर उम्मत हजरत उमर फारूक आजम ने इस काम का हुक्म दिया जब से लेकर के आज तक तरावी की जमात हो रही है और उसकी निस्बत उमर फारूक आजम की तरफ की जाती है। ये मतलब नहीं है कि उमर फारूक आजम ने ही शुरू करवाया बल्कि तरावी की नमाज पहले से पढ़ी जा रही थी। उमर फारूक ने जब हुक्म दे दिया तो अब वो काम इजमाई हो गया जमाती काम हो गया जमहूर का अमल हो गया, अब किसी को उसका खिलाफ करने की हिम्मत और जरूरत नहीं हुई। ये एक बात आपने समझ ली। अब आइए दूसरी मिसाल आपको देता हूं। ये कहा जाता है कि कुरान की जमा और तरतीब हजरत उस्मान ज़ुनुरैन के दौर में हुई, ये भी एक बहुत बड़ा इतराज है। बाज बाज ऐसी रवायत कहते हैं कि फुलानी कुरान की जो सूरत थी वो आगे पीछे हो गई थी, फुलानी आयत थी वो कागज की जिस पुर्जे पर लिखा हुआ था वो कोई जानवर उठा करके ले गया, और पास मतमसलों का ये कहना है कि फलाने खलीफा ने कुरान के 10 सिपारे आगे पीछे कर दिए गायब कर दिए, बहुत सारे इतराजात हैं। तो फिर ये जो कुरान है जिसके बारे में हम कहते हैं कि इसके अंदर कोई तहरीफ नहीं हुई कोई तब्दीली नहीं हुई कोई कमी पेशी नहीं हुई, ये जू का टू बगैर किसी तब्दीली के एक एक शोषण के साथ एक एक नुकते के साथ एक एक जेर जबर के साथ एक एक हर्फ के साथ पूरा का पूरा महफूज है, तो फिर ये सारी रिवायतें जो है और फिर ये कहना कि उस्मान ज़ुनुरैन के दौर में जाकर के कुरान जमा हुआ, तो क्या इसका मतलब ये कि पहले कुरान जमा नहीं था? समझो इसको, उस्मान ज़ुनुरैन को जाकर वो कुरान जो कहा जा रहा है या उससे पहले हजरत अबू बकर सिद्दीक के बारे में कि आपने कुरान जमा फरमाया उसी रिवायत को ले लो, कुरान उतरना शुरू हुआ अल्लाह के रसूल पर 40 साल की उम्र से 23 साल तक कुरान का नुज़ूल होता रहा,
फिर आपके पर्दा फरमाने के बाद हजरत अबू बकर सिद्दीक के दौर में एक दो साल गुजरने के बाद अगर उन्होंने जब मैं कुरान किया तो क्या ये पूरा दौर कुरान लिखा नहीं गया था, कुरान महफूज नहीं था? मैं ये मजमून इसे ही बयान कर रहा हूं, हालांकि मिलाद की जो रिवायात है जिसको मिलाद बयान करना कहते हैं वो है और आप सुनते ही रहते हैं। मैं चाहता हूं कुछ नई चीजें भी जो इसी की तारीख में है और उसूली और बुनियादी चीजें हैं जिसकी तरफ से हम गाफिल हैं और जिसको न समझने की बुनियाद पर बहुत सारे शकूक और शुबहात आम आदमी के जहन में पैदा होते हैं। मैं इसलिए मजमून पेश कर रहा हूं। कुरान, कुरान की हक्कानियत, कुरान का सबूत अगर अबू बकर सिद्दीक ने या उस्मान ज़ुन्नुरैन ने जमा किया तो फिर इसका मतलब पहले से लिखा हुआ महसूस नहीं था, यकीनन था। अब सुने आप लोग, जो सवाल सुने मेरी, कुरान लिखा हुआ मौजूद हामी भर में थोड़ा सा जवाब दे दू मेरा। अब मैं भी मजबूर, मेरी आदत पड़ गई, तो आप नहीं बोलेंगे मैं नहीं बोल पाऊंगा। कुरान लिखा हुआ महफूज था, मौजूद था पूरा का पूरा, लेकिन किसी सहाबी के पास था, उबैद बिन काब के पास था, हजरत अली मुर्तजा के पास था, बाज अज़वाजे मुतहररात हजरत हफ्सा के पास था, या और दूसरे सहाबा के हम के पास था ना, अलग अलग था। लेकिन जब वही बात उठे तरावी के बारे में फारूक आजम ने की कि हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन ने सारे नुस्खे जमा किए, है ना, सारे नुस्खों को जमा करके सब पूरी तहकीक करके जांच परख करके फिर आपने एक कामिल नुस्खा बाकी रखा, एक ही कामिल नुस्खा बाकी रखा, बाकी जो रिवायतें थी कुरान के बारे में इस तरह से भी पढ़ा जाता है, उस तरह भी पढ़ाया जाता है, आपने सबको मंजरे आम से हटा दिया और उस एक कुरान को खलीफतुल मुस्लिमीन होने के नाते पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर उसको जारी फरमाया। उस्मान ज़ुन्नुरैन ने कुरान को जमा किया, इसका यह मतलब नहीं कि कुरान पहले से जमा नहीं था, जमा था लेकिन इंफरादी तौर पर था, अब इज्तिमाई तौर पर हो गया, अब अमीरुल मुस्लिमीन की तरफ से हो गया, अब खलीफा राशिद की तरफ से हो गया, अब सरबराह की तरफ से हो गया, अब ये इज्तिमाई काम हो गया। अब ये बोलो और आप इसको आप अच्छी तरह से समझ सकते हैं, दुनिया में हम और आप हजारों काम करते हैं, हम और आप करते हैं दूसरे करते हैं, लेकिन जब एक काम सरबराह की तरफ से किया जाता है, मुल्क का वजीर आजम हो या सदर हो, जब वो उसका हुक्म देता है, जब वो बात करने के लिए करता है, तो क्या वो सब की बात समझी जाती है? होता है नहीं होता, बिल्कुल न्याय ही यही मिसाल है कि हजरत उस्मान ज़ुन्नुरैन ने जब ये कुरान को पूरी इस्लामी दुनिया के अंदर जारी फरमाया तो वो इज्तिमाई हो गया, अब इंफरादी काम नहीं रहा। इसी तरह से हदीसों के बारे में भी बहुत बड़ा एतराज है, जो लोग हदीसों को नहीं मानते उनको चकराल भी कहते हैं, है ना, अपने आप के लोग अहले कुरान कहते हैं कि हम सिर्फ कुरान को मानते हैं, ये हदीसों में बड़ा बखेड़ा है, इसमें कोई हदीस सही है, कोई ये है, कोई वो है, बाज़ रिवायतों में ऐसा है, बाज़ रिवायतों में वैसा है, कहीं झमेलों में कौन पड़े, सीधा सीधा कुरान है, इसको पकड़ लो बस उसी के ऊपर अमल करते हो, हदीसों को मानने की कोई जरूरत नहीं, ठीक है ना। सबसे पहले हदीसों को जमा करने का जिस शख्स ने बाकायदा हुक्म दिया वो है हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज, पांचवें खलीफा राशिद, पहले इस्लाम के मुजद्दिद जिन्होंने इसका हुक्म दिया, और वक्त के सबसे बड़े मुहद्दिस को आपने हुक्म फरमाया कि नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की हदीसों को जमा किया जाए। और ये कब हुआ? पहली सदी गुजरने के बाद। कब हुआ ये बोलो? अब जो लोग एतराज करते हैं इस्लाम पर क्योंकि ये तुम्हारे यहां हदीस की किताबों में ये लिखा है वो लिखा है, उसके अलावा ये सब हदीसें मौजूद है, हदीसों को मानने न मानने के बारे में बेशुमार मसले हैं ना, एतराजात हैं मुस्लिमों के, मुझसे शकीक है, उनका सबसे बड़ा कहना यह है कि ये 100 साल के बाद ये बादशाहों ने सब जमा किया और करवाया, हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज ने जमा करवाने का जो हुक्म दिया और यही चीज वहां से मशहूर हुई कि आपने हुक्म दिया तो जमा हुई, हालांकि ऐसा नहीं है,
अल्लाह के रसूल के दौरे पाक से लेकर के हदीसें लिखी जा रही थी, हदीसें बोलो लिखी जा रही थी। अबू हुरैरा के पास हदीसें लिखी हुई मौजूद थी, आयशा सिद्दीका की रिवायात मौजूद थी, दूसरे सहाबा किरार की उमर फारूक आजम की रिवायात मौजूद थी, हजरत अबू बकर सिद्दीक की सैकड़ों हदीसें बाकायदा लिखी गई और दूसरे इलाकों में भेजी गई, वो सब मौजूद था। लेकिन ये सब इंफरादी काम था। क्या था? ये इंफरादी काम था, अपने अपनी जगह पर काम था। हजरत उमर इब्न अब्दुल अजीज ने हुकूमत के सरबराह होने की हैसियत से उस काम पर जब हुक्म दिया तो वो चीज वहां से मशहूर हो गई कि उन्होंने कहा कि आप जमा की जाए। इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि पहले से हदीसें जमा नहीं की गई या लिखी नहीं गई। बस समझ आ रही है ना? काम की बातें कर रहा हूं मैं आपसे। अब आपने ये समझ लिया, गुफ्तगू करो और इंग्लिश किताब आप सुने। दोस्तों बुजुर्गो, किताबों में तारीखों में ये आता है, ये लोग तो ना मानने वाले तो ये कहते हैं कि हदीस दिखाओ कुरान दिखाओ। अब मैं आपको बताता हूं, हम जिसे हम मिलाद कहते हैं, विलाद का सिर्फ यही मफहूम नहीं है, हालांकि उर्फ़ में यही समझा जाता है कि वाकयात विलादत हुजूर की पैदाइश का जिक्र किया जाए, लेकिन अच्छी तरह से याद रखो मिलाद की हकीकत है जिक्र मुस्तफा। बोलो क्या है? मिलाद की हकीकत है जिक्र मुस्तफा, और मिलाद का मकसूद है इस्लाम की तबलीग। मिलाद की हकीकत है जिक्र मुस्तफा और उसका मकसूद है इस्लाम का चर्चा, इस्लाम का प्रोपेगेंडा, इस्लाम का जिक्र, इस्लाम का मिशन, इस्लाम को फैलाना, नबी का दीन सिखाना, नबी का दीन बताना, कुरान की इशाअत करना, सुन्नतों को सिखाना, ये सब मकसूद मिलाद में शामिल है। और इन सारी चीजों का मकसद और हकीकत क्या है? कि हमारा रिश्ता और ताल्लुक नबी पाक से मजबूत हो जाए, नबी से हमारा रिश्ता उस्तुवार हो जाए, पुख्ता हो जाए। इसलिए कि जो कुछ है सब कुछ नबी पाक सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत और ताल्लुक ही है। अगर नबी से रिश्ता नहीं है, नबी से मोहब्बत नहीं है, तो फिर दीन की कोई असल और हकीकत नहीं है। अल्लाह अल्लाह ईमान अल्लाह मोहब्बत अल्लाह, जिसके दिल में नबी की मोहब्बत नहीं है उसके दिल में ईमान भी नहीं है। दोस्तों और बुजुर्गों, जब आपने ये समझ लिया कि मीलाद का मकसूद और मीलाद की हकीकत क्या है, तो बताओ कौन ऐसा कलमा पढ़ने वाला है जो ये कह सके कि ये काम सहाबाए किराम के दौर में नहीं होता था? बताइए कौन ऐसा ये कह सके कि ताबईन के दौर में ये काम नहीं होता था? ताबईन ने अपनी सारी जिंदगियां, सहाबाए किराम ने अपनी सारी जिंदगियां दीन फैलाने के लिए गुजारी ना, है सब कुछ उन्होंने दीन के खातिर ही किया, उनकी सारी जिंदगी दीन के खातिर थी। मिलाद का मकसूद और उसकी हकीकत नहीं है। दोस्तों और बुजुर्गों, मैं यह करना चाहता हूं, बताना चाहता हूं, हाँ ये अलग बात है कि जिस तरह से मिलाद पाक हम और आप करते हैं, हर दौर में तनाजे बदल जाते हैं, हर दौर में ये मिलाद मनाई जाती रही। अब आखिर में क्या हुआ? बाज रिवायतें मुख्तलिफ रिवायतें में कहा जाता है कि 6वीं सदी हिजरी में मुल्क शाम में अरबल के बादशाह ने इस मिलाद को जारी किया। अरबल के बादशाह ने 6वीं सदी हिजरी में मुल्क शाम में मिलाद पाक को पाकर एक बादशाह ने शुरू किया। जो इतराज करने वाले उसको बहस बना दे, एक बादशाह ने शुरू किया था, ये तो लोग लेकर के बैठ गए। अल्लामा सखावी ने तारीख के अंदर लिखा कि ये काम 3वीं सदी हिजरी से शुरू हो चुका था। दूसरी रिवायत ये, एक और भी रिवायत है सल्जूकी बादशाह बगदाद का, मलिक शाह सल्जूकी, सल्जूकियों का नाम आपने सुना होगा, मलिक शाह सल्जूकी सबसे बड़ा हुक्मरान सल्जूकियों का, उसने 485 में शाही हुक्म के साथ हुकूमती सतह पर पूरे बगदाद के अंदर मिलाद मनाने का हुक्म दिया। और बादशाह की तरफ से सन हिजरी 485 में बगदाद के अंदर मिलाद मनाया गया। अब जो चीजें आपके जहन नशीन की है मैंने, कि जिस तरह से ये कहना कुरान हजरत उस्मान इब्न नुरैन ने जमा किया, ये मतलब नहीं है कि कुरान पहले से जमा हुआ लिखा हुआ था नहीं, महफूज था नहीं, है? जिस तरह से उमर इब्न अब्दुल अजीज ने हदीसें जमा करने का हुक्म दिया, तो इसका ये मतलब नहीं कि हदीसें पहले से लिखी हुई मौजूद नहीं थी। जिस तरह से हजरत उमर फारूक आजम ने तरावी की जमात के साथ मस्जिद में नमाज पढ़ने का हुक्म दिया और उनके नाम से ये चीज मशहूर हुई, इसका ये मतलब नहीं है कि पहले से तरावी मौजूद नहीं थी या पढ़ी नहीं जा रही थी। बादशाहों ने
खलीफा होने के हैसियत से, बादशाह होने की हैसियत से जब ये काम शुरू किया और करवाया, इसका ये मतलब हरगिज नहीं है कि पहले से मिलाद मुसलमान नहीं करते रहे। हमारी तारीख तो ये बताती है कि अल्लामा इब्ने जौज़ी रहमतुल्लाह अलैह ने वफाउल वफा के अंदर लिखा कि ला यज़ालु अहलुल इस्लाम यहतफ़िलून बिशहर मौलदिही सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। मुसलमान हमेशा हर दौर में मिलाद मुस्तफा करते आए हैं, महफिलें मुनाकिद करते आए, हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मिलाद का जश्न मनाते आए। इसको आप अच्छी तरह से समझने की कोशिश करो। हाँ, ये अलग बात होती है कि तकाज़े बदलना। अब अगर कोई ढीठ आदमी, कोई आकल का दुश्मन ये कहे कि बस ये लिखा हुआ दिखा दो, कुरान के अंदर की जुलूस निकालना चाहिए, जलसे करने चाहिए, लाइटिंग करनी चाहिए, इश्तहारबाजी करनी चाहिए, प्रोग्राम रखने चाहिए, मस्जिद के अंदर मजलिसें करनी चाहिए, खाने पकाने चाहिए, तो इस तरह से लिखा हुआ हर बात इस तरह से लिखी हुई नहीं होगी कुरान पाक के अंदर। कुरान पाक ने हमें जो ज़ाब्ता और कानून दिया है कि वो अदना का हुक्म बयान करता है, आला खुद बहुत साबित हो जाती है। कुरान ज़ाब्ते की किताब है, उसूल की और कानून की किताब है। कुरान हर हर चीज अगर इस तरह से बयान करने लगे तो फिर छोटी सी किताब के अंदर तो कुरान नहीं होता ना, हजारों जितने उसकी होनी चाहिए थी, हर हर बात अगर उसमें लिखी जाती है। कुरान अदना का हुक्म बयान करता है, आला खुद बहुत साबित हो जाता है। अब अगर कोई बंदा माँ बाप को मारने पीटने लगे ना, माँ बाप के साथ ज्यादती करने लगे, उसे हम कहेंगे कि भाई ऐसा मत करो, इसलिए कुरान ने इसे मना किया, कुरान ने इसे मना किया। वो कहेगा कहाँ लिखा हुआ है, हम कुरान के अंदर ला तबुल लहुम उफ्फिन वला तनहरहुमा, कि माँ बाप को उफ तक ना करो, उनको झिड़को ना, माँ बाप को उफ तक ना करो और उनको झिड़को। वो ये कहेगा कि मियाँ मैं तो मार पीट रहा हूं, मैंने तो उनका खाना पीना बंद किया हुआ है, मैंने तो उनका बायकॉट किया हुआ है, मैंने तो उनको घर से निकाल दिया है, और तुम ये जो दलील आयत पढ़े उसमें तो लिखा है उफ मत करो, झिड़को मत उनको, तुम जो जो कुछ मैं कर रहा हूं वो लिखा हुआ दिखाओ। उस नादान को, अकल के दुश्मन को कहा जाएगा कि जालिम, जो कुरान उफ करने से मना कर रहा है, माँ बाप के साथ अदना बेअदबी और झिड़कने से जो मना कर रहा है, उसी आयत से माँ बाप को मारपीट करना भी मना हो गया, माँ बाप का खाना पीना बंद करना भी मना हो गया, माँ बाप के साथ ताल्लुकात तोड़ना भी इसी आयत से मना हो गया, नहीं हो गया कि अदना का जो हुक्म दे रहा है तो आला खुद को साबित हो गया। हम आइए, हम और आप अंबिया इकराम को मासूम, और तमाम फिरके इस्लाम के जितने भी हुए मासूम, अंबिया मासूम है, उनसे सजद नहीं हो सकता। कोई कहे कि कहां लिखा है कुरान में बताओ, हम कहेंगे अल्लाह तबारक तआला फरिश्तों के लिए फरमाता है ला यासून अल्लाह, वो अल्लाह की नाफरमानी नहीं करते, ला यसबिगूनहू बिलकौल, वो अल्लाह के हुक्म से के आगे नहीं बढ़ते, जो कुछ उन्हें हुक्म होता है वही वो करते हैं। वो खड़ा हो जाएगा, मैं तो नबियों के मासूम होने के बारे में सवाल कर रहा हूं, तुम फरिश्तों के बारे में आयत पढ़ रहे हो। ये जो फरमाया इस आयत में लिखा है कि फरिश्ते नाफरमानी नहीं करते, तो फरिश्तों के बारे में है ना, नबियों के बारे में है। उससे कहा जाएगा कि नादान, अंबिया किराम का मकाम और मर्तबा फरिश्तों से बहुत ज्यादा है, तो जब फरिश्ते मासूम है तो अंबिया किराम का मासूम होना खुद बहुत साबित हो गया। जब फरिश्ते मासूम है वो चीज कुरान से साबित हो गई, तो अंबिया इकराम का मासूम होना, इसी तरह से बहुत बड़ा मसला है हयात नबी का, तो कुरान में कहा लिखा है अंबिया हयात है, कोई आयत पढ़ करके दिखा दो जिसमें इस तरह से लिखा हो कि सारे नबी अपनी कब्रों में जिंदा है, और हम मानते हैं, बल्कि हम तो ये कहते हैं तू जिंदा है वल्लाह, तू जिंदा है वल्लाह, मेरे चश्मे आलम से छुप जाने वाला, अंबिया को भी अजल आनी है, मगर इतनी के फकत आनी है, फिर उसी आन के बाद उनकी हयात इसलिए साबित हुई जिस्मानी है, और रूह तो सबकी है जिंदा, उनका जिस्म को नूर भी रूहानी है, और इतना ही नहीं पांव जिस खाट पर रखते वो भी पाक है, रूह है, नूरानी है। नबी की हयात का तो ये मकाम है जिस पर पत्थर पर
पान रखने को पत्थर जिंदा हो जाता है, नबी के जिंदा होने में क्या बात होता है, नबी के जिंदा होने में क्या सवाल होता है। लेकिन कोई अगर मुंहट, कोई दरिद्र दहन, कोई गुस्ताख, कोई बेअदब, कोई बदमजहब, कोई देवबंदी, कोई अहले हदीस ये कहे कि कुरान में कहां लिखा है, कुरान में लिखा हुआ दिखा दो नबी जिंदा है, तो हम आयत क्या पढ़ेंगे। और कोई भी हो, और मैं क्या, मेरी अकेडमी जिसका भी नाम लिया ना, जिसने अकेडमी बनाई इसका सरवर आया, अभी आज तक पाकिस्तान में बैठा हुआ है, इतनी मोटी किताब लिखी उसने, मकाम है इतनी मोटी किताब लिखी, और नबी जिंदा है उसके लिए आयतें कौन सी कैसी है, ला तकूलू लिमन युक्तलू फी सबीलिल्लाह अमवात, कि जो लोग अल्लाह की राह में कत्ल किए जाए उन्हें मुर्दा मत कहो, बल अहया हूं, बल्कि वो जिंदा है। भाई सवाल ये है, मौजूद ये है कि नबी जिंदा है या नहीं, और दलील कौन सी है, शहीद जिंदा है। अब अगर कोई जीवित आदमी हो तो कहेगा ना कि नबियों के बारे में कुरान दिखाओ, ये जो आए थे शहीदों के बारे में, तब उसे यही कहेंगे ना, नादान जिसके नाम पर शहीद शहीद होता है वो जिंदा है, तो नबी के हयात में क्या इतराज है, जिसके नाम पर शहीद शहीद होता है, शहादत नाम है तेरी गली में आने जाने का, तसव्वुर में तेरे रहना इबादत इसको कहते हैं। मैं अर्ज करूं, हम आयत पढ़ते हैं शहीदों की है? कि शहीद जिंदा है, और साबित क्या करते हैं कि फिर नबी जिंदा है। जाब्ते समझ में आ गया ना कि कुरान जब अदना के बारे में हुक्म बयान करता है तो आला खुद बहुत साबित हो जाता है। अब याद रहेगी नहीं बात, बोलो याद रहेगी नहीं बात, अब जो मैंने शुरू में बात की, नबी का मीलाद मनाने का कुरान में कहीं नहीं लिखा, चलो मान लिया है? तो नबी के मासूम होने का कुरान में कोई साफ सुथरी जिक्र नहीं है, मलाइका के मासूम होने से नबियों की इज्जत साबित, शहीदों के जिंदा होने से नबी की हयात साबित। अब मैं आपको बताता हूं, नबी का मिलाद इसलिए अल्लाह ने बयान नहीं किया, इसलिए कि हजरत बीवी मरियम का मिलाद कुरान में आ चुका है, हजरत यहया की विलादत का जिक्र कुरान में आ चुका है, हजरत मूसा का सफों सफों में पूरी पूरी सूरतों में मिलाद बयान किया जा चुका है, हजरत ईसा का तस्करा मिलाद बयान किया जा चुका है, तो अब मेरे नबी की मिलाद का जिक्र करने की जरूरत है? अरे जब मेरे नबी के गुलामों और उनके नाइबों का कुरान मिलाद बयान करता है, तो फिर मेरे नबी के मिलाद के जिक्र की जरूरत भी नहीं रहती है, वो खुद बहुत साबित होता है, वो खुद बहुत साबित होता है। अल्लाह पाक समझने की मैंने कोशिश की है, दो चार सूरी साहब दुरूद शरीफ के बारे में तो मैंने अर्ज किया, आपको याद रखोगे ना, बोलो सबसे बड़ी दौलत क्या है, दुरूद शरीफ, नबी से मोहब्बत रखिए, ये भी अल्लाह पाक की हिकमत और कानून और कुदरत है।
कि जिन चीजों को अल्लाह ने मखलूक से पोशीदा रखा है उसके पीछे भी देखना है, अगर बता दी जाए तो फिर सबका काम नहीं कहता हूं। जब कयामत की बात करते हो, मौत का वक्त अल्लाह को तो पता है ना, नहीं अल्लाह को पता है, अगर सबको बता दिया जाए तो 20 दिन मरना है, 1 साल को मरना है, तो बताइए मरने से पहले ही सबकी हालत खराब हो जाती है, सबका खाना खराब हो जाता है कि भाई आप 1 साल रह गए, आप 1 महीना रह गए, इतने दिन के बाद मरना, इतने दिन के बाद मरना। अरे किसी को झूठ भी कह दे ना, अगर झूठ गलती से अगर डॉक्टर भी कह दे गलत रिपोर्ट, अगर कभी कभी ऐसे बातें भी अखबार में आ जाती है ना, गलत आदमी की रिपोर्ट बता दी गई कि तुम्हारी ये बीमारी होगी, तो जिसको नहीं होती उसको बीमारी हो जाती है, हालत खराब हो जाती है, मौत का वक्त ही अगर बता दें तो क्या है। अल्लाह पाक ने बहुत सी चीजें माफी रखी है, शब कदर को माफी रखा, देखो मौत को माफी रखा, और भी बहुत सारी चीजें। जुमा के दिन एक खास रात है जिसमें दुआ कबूल ही कबूल होती है, उसको माफी रखा है अल्लाह पाक की बेशुमार, उसमें हिकमतें हैं। उलमा दीन उसको लिखा भी, ये लाइब्रेरी में किताब पढ़ी फतुल बारी, उसमें अल्लामा इब्न हजर ने भी इसको लिखा, तफसीर के साथ लिखा है, मौजू नहीं है वरना करता हूं। अल्लाह के रसूल ने वक्त साल नहीं बताया, क्यों? अल्लाह को हुक्म था और हिम्मत थी इसमें, वक्त सारी चीजें बता दी। पूछा कि तैयारी क्या थी कयामत के बारे में, तो सवाल कर मां आदत रहा, उसके लिए तुमने तैयारी क्या की है? तो सहाबी ने जवाब दिया अल्लाह के रसूल, मां आदत में कसीर सलात वला सौम वला सदका, मैंने बहुत ज्यादा नमाज रोजा सदका खैरात तो नहीं किया, इबादत व्यास इल्ला अन्नी उहिब्बुल्लाह व रसूलहु, सिर्फ एक चीज है मेरे पास कि मैं अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं, अल्लाह उसके रसूल से मोहब्बत करता हूं। अब देखिए अंदाजा कीजिए, सब कुछ नमाज रोजे की हैसियत और हकीकत और अहमियत और उनके लिए नमाज रोजे की है, ये जितने भी मिलाद के मुमकिन है ठीक है, चीजें नमाज रोजा ज्यादा अहम है, नमाज रोजा ज्यादा, क्या तुम सहाबी से बोल रहे हो? सहाबी तो साफ कह रहे मेरे पास ना नमाज ना ज्यादा नमाज रोजा है ना खैरात है सत्ता है ना इबादत रह सकते, सिर्फ अल्लाह और रसूल की मोहब्बत है, अल्लाह और रसूल की मोहब्बत। तो बस मैं ये अर्ज कर रहा था कि अल्लाह और रसूल की सच्ची मोहब्बत ही असली ईमान है, न तकवा पर न दाअत पर न ज़ुहद इत्तेबा पर है, हमारा नाज जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफा पर है, न तकवा पर न दाअत पर न ज़ुहद इत्तेबा पर है, हमारा नाज जो कुछ है मोहम्मद मुस्तफा पर है, नमाज अच्छी रोजा अच्छा हज अच्छा ज़कात अच्छी, मगर मैं बावजूद उसके मुसलमान हो नहीं सकता, न जब तक कट मरूं मैं ख्वाजे वथा की इज्जत पर, खुदा शाहिद है कामिल मेरा ईमान हो नहीं सकता। अल्लाह पाक नबी पाक की सच्ची मोहब्बत अता फरमाए।